हेलो दोस्तों, कुशवाहा इलेक्ट्रिक चैनल में फिर से आपका स्वागत है। ये दोस्तों तूफ़ान का टेबल फ़ैन है। इसमें दोस्तों प्रॉब्लम क्या है, चलिए दोस्तों प्रॉब्लम के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों किसी भी पंखा को ठीक करने से पहले दोस्तों उसका जो प्रॉब्लम होता है उस प्रॉब्लम को जान लेना काफ़ी ही महत्वपूर्ण होता है। तो दोस्तों चलिए देखते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है। ये दोस्तों मैंने आपको मेन लाइन में डाल दिया है। अब दोस्तों ये देखिए चला करके आपको दिखाते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो देखिए दोस्तों ये खट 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 की आवाज़ दे रही है। इसका दोस्तों यही प्रॉब्लम है। और दोस्तों यह 2 मिनट के बाद ऑटोमेटिक दोस्तों बंद हो जाता है। बंद होने का कारण भी दोस्तों यही है कि यह दोस्तों फ़ैन जो आवाज़ करता है। चलिए दोस्तों इसको खोल करके आपको बताते हैं कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ध्यान रखें कि दोस्तों जब आपका खटखट की आवाज़ दे तो दोस्तों समझ लीजिए कि आपका बूश धुरा दोस्तों कटा हुआ है। तो दोस्तों इसको हम अच्छी तरह से खोलेंगे। सबसे पहले दोस्तों पंखी को खोल के साइड कर लेंगे और दोस्तों इसके बाद फिर दोस्तों ये देखिए दोस्तों ये ढक है, क्योंकि दोस्तों इसका जो बूश है वह दोस्तों कट चुका है। अब दोस्तों इसके बैक साइड की तरफ आ जाते हैं। इसमें जो दोस्तों तार वगैरह लगा हुआ है उसको दोस्तों साइड कर लेते हैं, अच्छी तरह से साफ़ कर लेते हैं, ताकि दोस्तों दिखने में अच्छा लगे और कनेक्शन समझने में भी आसानी हो। तो चलिए दोस्तों सभी पॉइंट को हम छुड़ा लेते हैं अच्छी तरह से। अब दोस्तों यहाँ पे ध्यान देखिए, यहाँ पे 4 नट बोल्ट लगे हुए हैं। तो दोस्तों चारों नट बोल्ट को आपको खोल लेनी है। दोस्तों इसमें जो पाना लगेगा वह दोस्तों 6-7 नंबर का पाना लगेगा और दोस्तों उससे आसानी से आप इसको खोल सकते हैं। तो दोस्तों चलिए खोल करके आपको दिखाते हैं। दोस्तों मैंने वीडियो को कोई स्किप वगैरह नहीं किया। तो दोस्तों जो भी वीडियो में डालता हूँ वह दोस्तों पूरा वीडियो डालता हूँ, ताकि दोस्तों आप आसानी से छोटी बातों को भी समझ सकें और आसानी से फ़ैन की रिपेयरिंग कर सकें। तो दोस्तों यहाँ पे ध्यान रखें कि चारों नट बोल्ट को खोल लेनी है। इसके बाद दोस्तों बैक कवर और आगे का जो कवर है उसको दोस्तों अच्छी तरह से आपको बाहर करनी है। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक करें और शेयर करें दोस्तों, ताकि मैं कभी भी इस प्रकार का नया वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आप तक पहुंचे। चलिए दोस्तों हमारा 3 नट तो खुल चुका है और दोस्तों ये हमारा आखिरी नट है। और दोस्तों यहाँ पे आप ध्यान दें कि कॉइल का जो कनेक्शन का जो लीड है वह दोस्तों 3 लीड है। इसमें जो कॉमन लीड बनाया गया है वह दोस्तों रेड वायर से बनाया गया कॉमन लीड, और बाकी दोस्तों एक स्टार्टिंग का है और एक रनिंग का। तो दोस्तों हम जब भी कंडेंसर का कनेक्शन करेंगे तो लाल वायर को छोड़ करके बाकी दोनों में कंडेंसर का कनेक्शन कर देंगे। और दोस्तों जिस वायर में आपका सीधा नाचेगा उस वायर में आपको मेन लीड जोड़ देनी है। तो चलिए दोस्तों ये हमारा खुल करके कंप्लीट हो चुका है। चारों स्टड को निकाल लिया। अब दोस्तों इसके बैक साइड और आगे का साइड का जो कवर है उसको दोस्तों हम अच्छी तरह से निकालेंगे। तो दोस्तों आपको हमारे इस वीडियो में पूरा नॉलेज मिलेगा। ये दोस्तों इसका जो है ये देखिए दोस्तों बूश पूरा कट करके जियान हो चुका है। और दोस्तों इसका जो बुरादा है वह दोस्तों पूरे अथी पे छा गया है। तो दोस्तों इसलिए हमारा फ़ैन जो है कट कट की आवाज़ दे रहा था। तो दोस्तों हमारे वीडियो पे बने रहिए। आपको इस वीडियो में बताएंगे कि किस प्रकार से आप बूश आसानी से चेंज कर सकते हैं और कम दामों में आप अपने पंखे को घर बैठे रिपेयरिंग कर सकते हैं एकदम आसान तरीक़ा से। तो दोस्तों चलिए बने रहिए हमारे वीडियो के साथ। और दोस्तों स्लॉट के अंदर जो है उसको दोस्तों आपको थोड़ा साफ़ कर लेनी है। और तो चलिए दोस्तों ये खुल करके कंप्लीट हो चुका है। अब दोस्तों इसको साइड करते हैं और फिर देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम है इसमें। तो दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए इस साइड भी ढक है और उस साइड भी ढक है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको तो
स्रेस मार लेनी होगी, तभी दोस्तों आपका ये जो धुरा है वह दोस्तों बाहर निकलेगा। क्योंकि दोस्तों काफ़ी ज़्यादा कचरा जो होता है वह दोस्तों आगे से बैठ जाता है और दोस्तों धुरा निकालने में दिक्कत करती है। तो दोस्तों यहाँ पर ये देख लीजिए, इसका धुरा जो है वह दोस्तों कटा हुआ है। दोस्तों धुरा के साथ साथ इसका बूस भी दोस्तों दोनों कटा हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर हम आपको धुरा और बूस दोनों आपको चेंज करके बताएंगे कि किस प्रकार से आप बूस और धुरा को चेंज कर सकते हैं एकदम आसानी से। और दोस्तों उसका लाइफ जो है काफ़ी बढ़ेगा और ज़्यादा समय तक बूस चलेगा। कौन सा बूस लगाएं, इन सारी बातों को दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो दोस्तों बने रहिए हमारे वीडियो के साथ। तो दोस्तों इसमें जो ये लगा हुआ है उसको दोस्तों निकाल लेनी है, और फिर दोस्तों ये जो धुरा है इसको भी हमें निकाल लेनी है। तो चलिए दोस्तों आपको दिखाते हैं कि किस तरह से आपको निकालनी है। ये दोस्तों लोहा का पाइप है दोस्तों, इसको ऊपर से रख लेना है और दोस्तों इस पे हथौड़ी से हल्का हल्का ठोकर देना है। दोस्तों यह आसानी से आपका निकल जाएगा इस तरह से। आप दोस्तों टेबल पे ठोकर ना दें और दोस्तों कहीं नीचे आप ठोकर दे कर के निकाल लें, क्योंकि दोस्तों टेबल थोड़ा कमज़ोर होता है। और दोस्तों चलिए दोस्तों ये धुरा हमने निकाल लिया है और दोस्तों अब नया धुरा निकाल लेते हैं। ये दोस्तों हमारा नया धुरा है दोस्तों, इसको दोस्तों इस तरह से रखेंगे और जिस तरफ दोस्तों पंखी लगता है उसी तरफ से आप ठोकेंगे, ताकि दोस्तों बूस वाला जो भाग है वह दोस्तों ख़राब ना हो और चिपटा ना हो। तो दोस्तों चलिए इसको मैंने अच्छी तरह से ठोक लिया है। अब दोस्तों इसके ऊपर से आपको वासट और स्लिप दोनों को डाल देनी है। और दोस्तों बूस भी लगा करके आपको चेक कर लेनी है कि सही साइज पे है या नहीं। दोस्तों यहाँ पे आपको बता दूं कि बूस का जो नंबर है वह दोस्तों 034 नंबर है। आप मार्केट में आसानी से 034 नंबर का बूस कहिएगा, आपको आसानी से दे देगा और दोस्तों आप आसानी से घर पे रिपेयरिंग कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इसमें दोस्तों 4 रिपीट लगा हुआ है, देख लीजिए इन चारों रिपीट को दोस्तों। तो दोस्तों इसको चारों रिपीट को आप एक कील ले लेनी है, चाइनीज कील लीजिए या नॉर्मल लीजिए कोई सा भी। और दोस्तों रिपीट के ऊपर से रख के आपको इस तरह से ठोकर देनी है और नीचे में दोस्तों लोहा हो या जो बूस आपका निकलता है खराब बूस, उसको भी रिपीट के नीचे रख कर के ऊपर से ठोकर दे करके आप आसानी से रिपीट को निकाल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले आपको रिपीट निकाल लेनी है। तो दोस्तों हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के घंटे को प्रेस करें, ताकि दोस्तों जब भी इस प्रकार का नया वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आप तक पहुंचे। ये दोस्तों हमारा 034 नंबर का बूस था और दोस्तों उसको हटा करके नया बूस लगाएंगे। इसके बाद बूस के ऊपर से दोस्तों आपको रुई डाल देनी है, इसके ऊपर से आपको पीतल वाला जो है उसे डाल देनी है, सबसे ऊपर दोस्तों उसका कवर आपको डाल देनी है। इसके बाद दोस्तों रिपीट ले लेनी है। ये देखिए दोस्तों, ये दोस्तों रिपीट है और दोस्तों नीचे से आपको डाल देनी है और इस तरह से रख कर के आपको हथौड़ी से हल्का हल्का ठोकर देके आपको बैठा लेनी है। दोस्तों चारों रिपीट आपको अच्छी तरह से लगानी है। चलिए तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, ताकि दोस्तों जब भी इस प्रकार का नया वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों आपको पूरा प्रोसेस हमने इस वीडियो में बताया है और दोस्तों किस तरह से फैन को चेक किया जाता है, इन सारी चीज़ों को भी बताया। तो दोस्तों अगर आप हमारा यह वीडियो पूरी वॉच करते हैं तो दोस्तों आपको फुल नॉलेज मिलेगा और दोस्तों आप किसी भी टेबल फैन का बूस धुरा आप आसानी से चेंज कर पाएंगे। चलिए ये दोस्तों इसमें मैंने रिपीट को अच्छी तरह से लगा लिया है
अब दोस्तों इसको अच्छी तरह से आपको ठोकर दे के बैठा लेनी है। रिपीट दोस्तों ढीला ना रहे। दोस्तों इसी तरह से आपको बैक साइड का भी जो बूश लगा हुआ उसको भी दोस्तों निकाल करके आपको नया बूश डाल देनी है। चलिए दोस्तों मैं डाल करके फिर आपको दिखाता हूँ। दोस्तों सेम प्रोसेस है, इसी तरह से आप दोनों बूश को आप चेंज कर सकते हैं। इसके बाद आपको दोस्तों एक धुरा ले लेनी है और दोस्तों उससे आपको रिपीट पे रख के अच्छी तरह से उसको बैठा लेनी है। दोनों में आपको सेम करनी है। तो दोस्तों ये हमारा जो बूश धुरा का काम था वह दोस्तों टोटल कंप्लीट हो चुका है। यह दोस्तों अच्छी तरह से दोनों में बूश धुरा लग चुका है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। दोस्तों इसकी फिटिंग करेंगे और इसका जो कंडेंसर का कनेक्शन है इन सारी चीज़ों को आपको बताएंगे। तो दोस्तों मेरा अगला जो वीडियो है वह वीडियो आप ज़रूर देखें। दोस्तों इसी वीडियो में मैं पूरा डाल देता, लेकिन दोस्तों वीडियो जो है काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए दोस्तों मैंने पार्ट 2 बनाया। तो दोस्तों आप पार्ट 2 ज़रूर देखें। और दोस्तों इससे पहले आप ध्यान दें, यहाँ पे आपको ऑयल लेनी है और बूश पे अच्छी तरह से डाल लेनी है और रुई में भी आपको डाल देनी, ताकि दोस्तों जब तक हमारा रुई गीला रहेगा तभी तक आपका बूश जो है अच्छी तरह से वर्क करेगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।